देख लेना, सबसे पहले मेरे चोर पापा मुझे लेने आएंगे। मेरे फायरमैन बेटे, चल हम घर चलते हैं। अब की बार पक्का मेरे चोर पापा आएंगे। ओए टकलू लखा, ये मेरे पुलिस पापा की गाड़ी है। इस बार देखना मेरे चोर पापा ही आएंगे। ओए टकलू लखा, ये मेरे डॉक्टर पापा की गाड़ी है। अरे यार, फिर मेरे चोर पापा क्यों नहीं आ रहे? ओए टकलू लखा, तेरे पापा चोर लफंगा था, इसीलिए मैंने उसे जेल में बंद कर दिया।